इस आरओ में जो है पानी नहीं आ रहा है, तो चलिए हम लोग चेक करते हैं इसमें क्या प्रॉब्लम है। इसका एसबी जो है वो ख़राब है, सनलाइट बल्ब, जिसकी वजह से ये पानी पास नहीं कर रहा है। इसमें नया एसबी हम चेंज कर देंगे, उसके बाद देखते हैं पानी आ रहा है कि नहीं। नया एसबी हमने लगा दिया है, प्रॉपर वर्क कर रहा है। इसका ब्लॉक फिल्टर भी पूरा तरह से चॉक हो चुका है, इसका ब्लॉक फिल्टर भी हम लोग चेंज कर देंगे। ये रहा नया ब्लॉक फिल्टर। देखिए प्रॉपर जो है मशीन काम कर रहा है, इस तरह का कोई भी इशू अब नहीं बचा है। तो चलिए मशीन को पैक करते हैं, मिलते हैं अगली वीडियो में फ्रेंड्स। तब तक के लिए बाय बाय।